जो मैं पेश करने वाला हूँ वो एक बेटे के जज्बात हैं अपने पिता के लिए। नन्ही सी आंखें और मुड़ी हुई उंगलियां थी। ये बात तब की है जब दुनिया मेरे लिए सोई हुई थी। नन्ही सी आंखें और मुड़ी हुई उंगलियां थी। ये बात तब की है जब दुनिया मेरे लिए सोई हुई थी। नंगे से शरीर में नया कपड़ा पहनाता था। त्योहारों की समझ ना थी, फिर भी मेरे साथ धूमधाम से मनाता था। घर में खांदे के वांदे थे, पर एफडी में पैसा जोड़ रहा था। और उसके खुद के सपने अधूरे थे, पर मेरे सपने बुन रहा था। यह बात तब की है जब दुनिया मेरे लिए सोई हुई थी। वक्त कटा, साल बढ़ा, पर तब भी सब अनजान था। मैं फिर भी उसकी जान था। बिस्तर को गीला करना हो या फिर रातों को रोना, एक बाप ही था जिसका छीना मैंने सोना। सुबह देर तक गोदों में खिलाता, झूले झुलाता, फिर दिन में कमाता, शाम को चला आता। कभी खुद से परेशान, कभी दुनिया का सताया था। एक बाप ही था जिसने मुझे रोने से हंसाया था। अल्फाजों से तो मैं गूंगा था, पर वो मेरे सारे इशारे समझ रहा था। मैं इस बात से खुद हैरान हूँ आज कि वो मुझे कल किस तरह से पढ़ रहा था। पापा तो छोड़ो यार, अभी पा भी ना निकला था, पर वो मेरी हर फरमाइशों को पूरा कर रहा था। अब मैं भी उसके लाड प्यार में ढलने लगा था। घर से वो बाहर निकल ना जाए, अब उसके कदमों में नजरें रखने लगा था। मुद्दे तो बाजार में हजार थे उसके पास, पर कब ढल जाएगा सूरज, अब उसको इसका इंतजार था। अब मैं भी दरवाजे की चौखट को ताकता रहता था। जब होती थी दस्तक तो आकर से झांकता रहता था। देख के उसकी शक्ल में दूर से चिल्लाता था। जो भी इशारे मुझे समझ में आते थे उससे उसे अपने करीब बुलाता था। वो भी छोड़ छाड़ के सब कुछ मेरे सीने से लगाता था। कभी हवा में उछालता था, कभी कर्तव्य दिखाता था। मेरे एक मुस्कान के लिए कभी हाथी तो कभी घोड़ा बन जाता था। और सो सकूं पूरी रात सुकून के साथ, इसीलिए पूरी रात एक करवट पे गुजारता था। पूरी रात एक करवट पे गुजारता था। पर वो बचपन अब शायद खो चुका था और मैं जवानी की चौखट पर कदम रखने लगा था। उसकी कुर्बानी को उसका फर्ज समझने लगा था। चाहे या फिर खुद बिना पंखे के सोना हो या मुझे हवा में सुलाना, त्योहार में खुद पुराना कपड़ा पहनना हो या मुझे नया पहनाना, या तपते हुए बुखार में माथे पर रखी हुई पट्टियां हो या फिर मेरी जिद के सामने झुक जाना। वो बचपन था, वो गुजर गया। वो रिश्ता था, वो सिकुड़ गया। मैं उसकी कुर्बानी को, बोझ को उठा नहीं पाया। शायद इसीलिए वो शहर दूर छोड़ आया। शायद इसीलिए मैं वो शहर कहीं दूर छोड़ आया। नया शहर था, नए शहर की हवा मुझ पे चढ़ने लगी थी। अपने बाप की हर नसीहत मुझे बचपना लगने लगी थी। काम जो मिल गया था, पैसा जो आने लगा था, क्या ज़रूरत है बाप को, ये सोच मुझ पे पलने लगी थी। और उधर मेरा बाप बेचैन था मेरी याद में कि कुछ रोज़ तो घर आ जाए बेटा, बस इतना था उसकी फरियाद में। और मैं उससे हिसाब लेने लगा था जो दुनिया का कर्जदार बन चुका था। क्या ज़रूरत है पापा तुम्हें इतने पैसों की, अब ये सवाल करने लगा था। अब घड़ी का कांटा फिर पलट चुका था। कल तक मैं किसी का बेटा था, आज किसी का बाप बन चुका था। और हसरतों का स्वेटर मैं भी बुनने लगा था। कल क्या करेगा मेरा बेटा, मैं भी यही सोचने लगा था। दुनिया में ना कोई उससे आगे था, ना कोई अपना था, सब पराया था, बस यही एक सपना था। तब मुझ में एक जज्बात उमड़ने लगा था। इस जज्बात से मैं हमेशा अनजान था कि कल क्या गुजरी होगी मेरे बाप में। अब मुझे समझ आने लगा था। बेलौस मोहब्बत की मूरत होती है बाप। जो लफ्जों से न बुना जाए, न कलमों से लिखा जाए, वो होता है बाप। जो रोते हुए को हंसा दे, खुद को कमज़ोर बना के तुम्हें खड़ा कर दे, वो होता है बाप। और एक मैसेज आप सभी के लिए कि एक रोज तुम्हें एहसास जरूर होगा। एक रोज तुम्हें एहसास जरूर होगा कि मसरूफ तुम थे, उम्र दराज वो होगा। एक रोज तुम्हें एहसास जरूर होगा कि मसरूफ तुम थे, उम्र दराज वो होगा। जिसकी उंगली का सहारा लेके चला करते थे, आज वही छड़ी का तलबगार होगा। जिसके सदके में जी रहे हो आज, कल वो ना रहे तो क्या होगा। पर अभी भी कुछ वक्त बचा है खास तुम्हारे पास, तब तक जब तक बाप का साया तुम्हारे साथ होगा। अगर जन्नत के तलबगार हो तो सीने से लगा लेना, क्योंकि वही कल जन्नत का सरदार होगा। सभी गिले शिकवे मिटा के चिपक जाना उसको, क्योंकि आज तो बाप है पर कल ना होगा। आज तो बाप है पर कल ना होगा।